राधे राधे गाइस। तो ये i10 का ना R14 यहाँ आप देख सकते हो, R14 165/70 का टायर है। पता है सब कुछ अच्छा है, लेकिन आई डोंट नो कि मैं गलत हूँ या सही, आप मुझे कमेंट कर बताना। इसका जो टायर का जो नॉइज़ है ना वो बहुत ज़्यादा जाता है गाड़ी के अंदर। मतलब मेरे पास बलिनो स्विफ्ट ये दोनों मतलब मेरे फ्रेंड्स के पास है या मेरे घर में है, तो मैं उसको भी ड्राइव करता हूँ, उसको भी ड्राइव करता हूँ। एंड जब इसको ड्राइव करता हूँ तो मुझे समझ में आता है यार इसका इसका नॉइज़ ना बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा है। अब मुझे समझ नहीं आ रहा है ये मेरे में ही है या किसी और में भी है। बट अगर आपको लगता है किसी और में भी है तो सब भाई सबके साथ कौन प्रॉब्लम होगी। लेकिन अगर सिर्फ मेरे में ही है तो आई डोंट नो व्हाट कि क्या सही क्या गलत है। अगर आपके पास भी ऐसा कोई इशू है तो आप डेफिनेटली कमेंट करके बताना।